ठक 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 चढ़ा रहा ऊपर ठक ठक। ये अभी 100 की पाजी गेयर मारेंगे और आगे से उठा देंगे। और इन्होंने गेयर लगा दिया है और ट्रैक्टर की रेस दे जा रहे हैं। और ये हम सारी लकड़ी बैग जान देना का। और देखिए ये कैसा मौसम हो गया है यहाँ पर, बिल्कुल राम बरसने का मौसम हो गया है। देखिए शाम के 6 बज चुके हैं और ये लोग लकड़ी लोड कर रहे हैं। आजा आजा भाई नहीं आड़ते। मौसम खराब हो गया भाई। ले रेठा। और ये देखो भाइयों तूफान आ चुका है और हम लकड़ी लोड कर रहे हैं। और ये 100 की जी। और ये देखिए कितना तेज तूफान आ चुका है। शाम के करीब 7 बज चुके हैं। मरा तो गोज में है। दीदे फूट जाए नीचे आ जा। ये हम तूफान में लकड़ी लोड कर रहे हैं। ये तो काम का सोचा है। अच्छा खड्डा हम आज जाइए।